हाय दोस्तों, मैं आज कुछ ऐसी चीज लेकर आया हूँ आप लोगों के लिए जो बहुत सारे लोगों को इसकी प्रॉब्लम है, बहुत सारे लोगों को ऐसी तकलीफ है। मैंने होम्योपैथी मेडिसिन के बारे में थोड़ा बहुत पढ़ा है। मुझे दवाइयों के बारे में पढ़ने का बहुत शौक है। तो मेरे एक डॉक्टर थे आंध्र प्रदेश में, सत्यमूर्ति नाम के, उनके पास मैंने काम भी किया है। तो मैं आज एक ऐसी चीज आपके सामने लेकर आ रहा हूँ जो कि खांसी से रिलेटेड, बलगम से रिलेटेड बहुत सारे लोगों को इसकी तकलीफ है। खुद मुझे थी और मेरा एक 10 साल का बेटा भी है, उसको भी यही प्रॉब्लम थी। तो मैं आज उसके बारे में आपसे डिस्कस करूंगा और आपको एक जबरदस्त होम्योपैथी दवाई बताऊंगा जो कि लोग यहाँ वहाँ जाके बड़े बड़े डॉक्टरों से रुजू करके उस तकलीफ से छुटकारा ना पा सके हो। तो मैं आज उसके लिए मैं बताऊंगा मेरे खुद एक्सपीरियंस के हिसाब से। ये एडवेन कंपनी का जस्टिन सिरप है। जस्टिन होम्योपैथी में इसके बारे में ज्यादातर लोगों को पता नहीं है, शायद पता भी होगा, तो इसके बारे में मैं आज जानकारी दूंगा। तो मुझे करीब 15 साल से मुझे सांस की तकलीफ थी। कुछ भी अगर ठंडा पी लिया थोड़ा सा तो सर्दी शुरू हो जाती थी, बलगम शुरू हो जाता था, खांसी शुरू हो जाती थी, रात भर सोना मुश्किल हो जाता था मेरा। सेम यही प्रॉब्लम मेरे 10 साल के बेटे को भी थी। उसको 5 साल की उम्र से शुरू हुआ था ये बलगम, खांसी, ये इसकी तकलीफ शुरू हो गई थी। तो बहुत सारे डॉक्टरों से उसका इलाज करवाया, मेरा खुद का इलाज करवाया। तो मैं जैसे जैसे टैबलेट खा के बस ऐसे ही जिंदगी गुजार रहा था। तो मेरे लड़के के लिए मैं बहुत परेशान था, मेरे बेटे के लिए बहुत परेशान था। तो बड़े बड़े डॉक्टरों से रुजू किया। तो डॉक्टरों ने लास्ट में इनहेलर पंप जो आता है उसको एडवाइस किया। डॉक्टरों ने उसको लेने के लिए कहा। तो कुछ डॉक्टरों ने ये भी कहा कि उसकी आदत मत करो, कि ये बहुत आगे चल के बहुत प्रॉब्लम करेगा। तो होम्योपैथी के मेरे जो कृष्णमूर्ति डॉक्टर जो हैं, उन्होंने मुझे सजेस्ट किया कि इसको आप 3 महीना इस्तेमाल करके देखो। जस्टिन सिरप है, एडवेन कंपनी का जस्टिन है। तो इसमें बहुत सारी जबरदस्त दवाई मिली हुई है इसमें होम्योपैथी की। तो इसके साथ में मैं एडवेन कंपनी का ही A181 ड्रॉप्स, अस्थमा ड्रॉप, और ये कोक सिरप, ये एलर्जी, खांसी, बलगम, सर्दी, इसके लिए बेहतरीन और बड़ी जबरदस्त दवा है। अगर इसको आप सही ढंग से इस्तेमाल करोगे तो मैं 100% मैं गारंटी देता हूँ, मैं नहीं, बड़े बड़े डॉक्टर भी गारंटी देंगे होम्योपैथी के, कि हम आपकी जो बीमारी है बलगम, खांसी, एलर्जी, तो ये जड़ से खत्म हो जाएगी। इसकी 100% गारंटी है। ये एडवेन कंपनी का ही A181 ड्रॉप्स है, अस्था ड्रॉप। इसको हल्के से एक थोड़े से पानी में इसका 15 ड्रॉप इसको डाल के हल्के से गर्म पानी में, हल्का सा गर्म पानी में डाल के इसको ड्रॉप में 2 टाइम लेना है। और इसी सिरप को सेम इसी के साथ बस 10 मिनट का फासले पर, 10 मिनट का टाइमिंग के हिसाब से इसको, ये 2 ड्रॉप बड़ों के लिए, 10 ml बड़ों के लिए, 5 ml छोटे बच्चों के लिए, थोड़े से गर्म पानी में मिला के इसको पिलाएंगे। बस ये 3 महीना यूज कीजिएगा तो आपके अस्थमा, एलर्जिक और खांसी, बलगम, ये सब 100% खत्म हो जाएगा। अगर आपको एडवेन कंपनी की ना मिले, जस्टिन तो आपको एडवेन कंपनी की ही मिलेगी, तो इसको खरीदना पड़ेगा। अगर ये ड्रॉप्स आपको अगर A181 एडवेन कंपनी का ना मिले तो बैक्सन कंपनी का B49, ये भी आप ड्रॉप की जगह में इस्तेमाल कर सकते हो। ये भी सेम फॉर्मूला है, सेम ही काम करता है। मैंने उसको, मेरे लड़के को
इस्तेमाल करके देखा है मैंने इसको। तो ये भी जबरदस्त, डेक्सन कंपनी का ये भी अच्छा रिजल्ट देता है। फिर ये बहुत सारी दवाइयाँ हैं मेरे पास जो मैं अलग अलग पर्पस के लिए यूज करता हूँ, और मेरे पड़ोसियों के लिए भी यही दवाई मैं सजेस्ट करता हूँ। उसके बारे में मैं अगली वीडियो में बताऊंगा आपको। तो ये थी अस्थमा के लिए, एलर्जिक, अस्थमा, खांसी, कफ, बलगम जो जमा होता है वो निकलने के लिए एडवेन कंपनी की जस्टिन सिरप, ये बहुत बेहतरीन दवाई है, आप इसको यूज कीजिएगा। आप खुद 3 महीना यूज करके देखिएगा तो आपको खुद पता चल जाएगा। अगर आपको लगता है कि बच्चे ने आज बहुत ज्यादा ठंडा पी लिया है, कहीं शादी कहीं पार्टियों में जाने के बाद ठंडा वगैरह पीते हैं बच्चे लोग, तो उनको मना नहीं कर सकते आप लोग। बच्चे तो क्या, बड़े भी यही हरकत करते हैं, मैं भी खुद ऐसे ही करता था, आज भी कर रहा हूँ। तो लगा कि आपको रात में शुरू हो जाएगा, शुरू होने से पहले आप इसको डाल दो, वहीं पे खत्म हो जाएगा, ऊपर नहीं आएगा। तो इसको 3 या 4 महीने यूज करने से आपको इसका रिजल्ट बेहतरीन, आपको 15 दिन में इसका रिजल्ट मिल जाएगा। तो आप इसको जड़ से निकालने के लिए आपको 3 महीना या 4 महीने तक यूज करना पड़ेगा। यही बताना था आप लोगों को। आप इसको यूज कीजिए, 3 महीने बाद मुझे कमेंट कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बहुत सारी चीजें, बहुत सारी दवाइयों के बारे में, बहुत सारी इक्विपमेंट के बारे में मैं आगे वीडियो लेके आऊंगा। हमारे चैनल को सपोर्ट कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। जय हिंद।